दोस्तों ये देखिए भाई, लड़के ने भाई पार्टी में जाना होता है तो हेलो। लड़के ने क्या दोस्त से बोल दिया अपने। पार्टी में आ रहा है ना। वीडियो को लास्ट हाँ तक भाई देखना, वीडियो बिल्कुल। बहुत इंटरेस्टिंग होने लेकिन वाली है एक भाई। प्रॉब्लम है यार, दारू नहीं ये है। देखो भाई, क्या? पीछे लड़की सब सुन रही होती है अरे भाई, सड़क पर ये यार, देखो। उसके बिना यार मैं यार देखना भाई पार्टी में क्या नहीं आ होता पाऊंगा है। यार। अरे यार कितना अच्छा है ये, मेरे बिना पार्टी में भी नहीं जाएगा। अरे यार उसके बिना यार मेरा मन नहीं हाँ भाई लगेगा सही यार, बात है मेरी भाई। जिंदगी है वो। चल ठीक है, जैसे तेरी मर्जी। हाँ नहीं आ पाऊंगा मैं यार। सुनो, मैंने सब कुछ सुन वीडियो को लिया एक है। अब लाइक मेरी जरूर वजह से करें, पार्टी में नहीं जा रहे हो ना? चैनल को अरे सब्सक्राइब वहां करना पर ना लड़के भूलना होंगे, गाइस। मैं क्या देखो भाई, करूंगी वहां पर? तुम जाओ। लड़के हैं भाई इसलिए प्यार देखो। जहाँ तुम नहीं वहां मैं नहीं, मना कर दिया मैंने।